Hi, how are you doing? So now we're going to talk about खांसी का आना, इसको इंग्लिश में हम बोलते हैं cough, मेडिकल टर्म में हम इसको cough बोलते हैं। तो आम सेहतमंद लोगों को नॉर्मल तौर पर कई बार खांसी हो जाया करती है, जो कि गर्द गुबार के सांस की नालियों में दाखिल होने की वजह से होती है। लेकिन ये खांसी थोड़ी देर के लिए रहती है और खांसी जिस्म में कई तरह की खराबी और बीमारी की वजह से भी हो सकती है। मसलन acute cough, इसकी वजूहात में सांस के नाले के ऊपर वाले हिस्से का वायरल इन्फेक्शन हो जाना या एक्यूट ब्रोंकाइटिस या लैरिंजाइटिस हो जाना या सांस की एलर्जी हो जाना, पोस्ट नेजल ड्रिप यानी नाक से बलगम गले गले में गिर आना या गिरना वगैरह शामिल है। क्रोनिक ब्रोंकाइटिस इसकी भी बहुत ज़्यादा वजूहात हो सकती हैं। मिसाल के तौर पर निज़ामी तनफ्फुस की खराबियाँ, इनमें अस्थमा हो सकता है, क्रोनिक ब्रोंकाइटिस हो सकता है, एम्फाइजीमा हो सकता है, खाली खांसी हो सकती है, फेफड़ों के कैंसर वगैरह हो सकती है, फेफड़ों की टीबी हो सकती है, सिस्टिक फाइब्रोसिस भी हो सकती है और सार्काइडोसिस भी हो सकती है। नाक गले और साइनस की खराबियाँ, तो इनमें साइनोसाइटिस और पोस्ट नेजल ड्रिप शामिल है। निज़ामी इंहिज़ाम की खराबियात, इसमें गैस्ट्रोएसोफेजियल रिफ्लक्स डिजीज हो गया और क्रोनिक एस्पायरेशन भी हो सकता है। गले के अज़लात का कमज़ोर होना शामिल भी है, वो भी शामिल है इसमें। और जिगर की खराबियाँ, तो जिगर की खराबियाँ तो जिगर की एब्सेस या पेट में एब्सेस बनकर डायफ्राम के नीचे इकट्ठे हो जाए तो उसकी वजह से क्रोनिक ब्रोंकाइटिस हो सकती है। छाती में खराबी हो तो छाती के अंदर जो है ना क्या होते हैं, लिम्फ नोड्स होते हैं, तो वो लिम्फ नोड्स बढ़ जाते हैं, जिसकी वजह से वो सांस की नालियों पे प्रेशर डालते हैं और उसकी वजह से खांसी हो जाती है। कान के खराबियाँ, तो कान के अंदर असल में क्या हो जाता है कि मेल जमा हो जाए या ट्यूमर वगैरह पैदा हो जाए तो उसकी वजह से क्रोनिक ब्रोंकाइटिस वगैरह हो सकती है। दिल की खराबियाँ, जिसमें जो बड़े बड़े हैं उसमें पेरिकार्डाइटिस हो सकता है, एओर्टिक एन्युरिज्म हो सकता है या बायएट्रियम बायएट्रियम का बड़ा हो जाना शामिल है। तो बायएट्रियम का मतलब है लेफ्ट एट्रियम, सही है। तो जब वो बड़ा हो जाए तो उसकी वजह से भी क्रोनिक ब्रोंकाइटिस होती है। थैंक यू।